इस बंदे को देख कर जरा बता सकते हुए किसके जैसे दिख रहा है कि ऊपर वाले हिस्से पे भी जरा ध्यान देना। वाह भाई क्या जुगाड़ लगाया है, इस जुगाड़ के लिए तो एक लाइक बनता ही है। बनाने वाले बंदे को दाव देनी होगी। जरा देखो तो डॉग के लिए कितना सुंदर घर बनाया है। ये है असली मायनों में असली देसी जुगाड़। अब देखो तो जरा इसे फोन चार्जिंग के लिए सही से बोतल का इस्तेमाल किया है क्या। जब कार का एसी काम ना करे तो ये भी जुगाड़ लगाया जा सकता है।